खांसी में जो सिरप आप पीते हैं, क्या आपने कभी सोचा है वो बनता कैसे है? कफ सिरप बनाने के लिए सबसे पहले खास इंग्रेडिएंट्स तैयार किए जाते हैं, जैसे दवाइयां, शुगर सिरप, फ्लेवर और कलर। इसके बाद इन सभी चीजों को बड़े टैंकों में मिलाया जाता है ताकि हर बूंद में सही मात्रा हो। मिक्सिंग के बाद सिरप को फिल्टर किया जाता है, ये ताकि कोई भी अशुद्धि ना रहे। फिर इसकी लैब में टेस्टिंग होती है ताकि यह पूरी तरह सुरक्षित हो। अब इस सिरप को मशीनों के जरिए बोतलों में भरा जाता है और सील किया जाता है। इसके बाद पैकिंग होती है ताकि यह सुरक्षित बाजार तक पहुंच सके। और फिर यही सिरप हमें राहत देता है। अब इसकी पूरी कहानी आप जानते हैं।